सूखी खांसी एवं खांसी से आप बहुत ही ज़्यादा परेशान हो चुके हैं। सब कफ सिरप ट्राई कर लिया लेकिन कोई काम ना आया, तो आज ही ट्राई करें पेरिटोन CS, जो कि गैलेक्सो द्वारा निर्मित एक ब्रांड है और डॉक्टर द्वारा प्रिस्क्राइब किया जाने वाला भारत का नंबर 1 ब्रांड है। इसको अडल्ट के लिए 10 ml दिन में 3 बार लें और 10 साल से बड़े बच्चे के लिए 5 ml दिन में 2 बार लें और खांसी से जल्द राहत पाए। और पेरिटोन CS के बारे में अधिक जानकारी के लिए हमारे चैनल मेडिसिन वर्ल्ड को सब्सक्राइब करें और पेरिटोन CS के बारे में पूरा जानकारी प्राप्त करें। थैंक यू फॉर वॉचिंग वीडियो।